सब्सक्राइब करंतु एमके पोल्ट्री ऑफिशियल यूट्यूब चैनल को एवं पाखर थिबा बेल आइकन को दबाई दियंतु एवली फार्मिंग रिलेटेड वीडियो सर्वप्रथमे पाइबा पाई। नमस्कार दर्शक बंधु, एमके पोल्ट्री ऑफिशियल यूट्यूब चैनल रे मु गणेश आपन पुणी थे स्वागत जनाऊँगी। आज महाशिवरात्रि उपलक्षे मोर समस्त दर्शक मानक हार्दिक शुभेच्छा एवं शुभकामना जनाऊँगी। आज जानिबा कावेरी कुकुड़ा संबंध आपण मैंने तो हुए तो शुणी थे कावेरी कुकुड़ा, किंतु कई मध्य जानी नथिबे किपरि पालन करा जाए एवं काहेकि पालन करा जाए। ये समस्त प्रकार तथ्य मुझे वीडियो माध्यम आपको प्रदान करी। तेणुक भिडटी को लास्ट पर्यंत देखूँ। जदि भिडटी भल लगे ताहले भिडटी को लाइक करूँ एवं जदि चैनल को नुआ आसी चैनल टी आम सब्सक्राइब करूँ, जहाँफल आम मोटिवेट होता आगो वीडियो बनाया। चलतु जी टॉपिक उपर को। कावेरी कुकुड़ा पालन बहुत सहज एवं लाभदायक होता है, जेहेतु एमाने देखापी पूरा प्योर देसी भली देखा जाती एवं मांस टेस्ट प्योर देसी रुहे और एमानकर अंडा देखा प्योर देसी भली, से एमानकर कौन प्रकार मार्केटिंग समस्या आसी न थाए, जो कारण फार्मर मैंने बहुत लाभवान होता। सबुठ विशेष कथा है एमानकर रोग प्रतिरोधक क्षमता बहुत अधिक रही है एवं अंडा देवा क्षमता बहुत अधिक रही है अन्य बार तुलन। से मु समस्त फार्मर मानक अनुरोध करी यही कुकुड़ा को पालन करूँ एवं लाभवान हूँ। आपण यहाँ देशी अंडा उद्देश्य पालन करें, कारण यार अंडा देवा क्षमता प्रति वर्ष 200 रु 230 रही है, जहाँकि अन्य कुकुड़ा मान तुलन में बहुत अधिक। तेणुक समस्ते यहाँ अंडा उद्देश्य पालन करें। आशार जेकोसी जगार मैंने बंची पारे, कारण ओडिशार टेम्परेचर एम बहुत भल होता है। जेहेतु एमाने गोटे देशी अंशविशेष, तेणुक यहाँ आप प्योर देशी गाँ गहली देशी को जो भाव आप खाद्य पानीय दौरान एमानक से रखिपारे। फॉर एग्जांपल आजला दे पारे, घास दे पारे, मक्का गोड़ी दे पारे, गहम दे पारे, खुद दे पारे, जहाँ आप जमी आप प्योर देशी मानक दिखती एमानक से पाई पारे। जेहेतु या आम व्यावसायिक भित्ति पालन करवा, तेणु या विषय जाना नितांत आवश्यक। तेणुक मुझे यार पार्ट 2 एवं पार्ट 3 माध्यम मुझे प्रदान करी कि लालन पालन करा जाए एवं मेडिसिन पत्र केमी कौन दि जाए। आशा करुँची भिडियोटी भल लगी, जदि भल लगी थाए भिडियोटी को लाइक करूँ एवं चैनल को आमर सब्सक्राइब करूँ और जार जहाँ समस्या अच्छी कमेंट सेक्शन में कमेंट लिखिकी दिंतु। धन्यवाद। जय हिंद।